जय हिंद दोस्तों। आज हम एक ट्रैवल करने जा रहे हैं जिसका ट्रेन नंबर है 05722 डाउन न्यू जलपाईगुड़ी दीघा पहाड़िया एक्सप्रेस। इस ट्रेन की टाइमिंग की बात करें तो ये ट्रेन रात को 8 बजे न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से चलती है और अगले दिन सुबह 11:55 को दीघा फ्लैग स्टेशन पहुंचाती है। और अब इस ये ट्रेन की स्टेशन की बात करें तो ये ट्रेन न्यू जलपाईगुड़ी से छोड़कर किसानगंज, बारसोई, मालदा टाउन, आजिमगंज, खागराघाट, सालार, काटवा, बैंडल, हावड़ा होते दीघा जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एक नया जर्नी। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हाँ, अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं और शुरू करते हैं आज का नया जर्नी। कृपया ध्यान दीजिए 0, 2, 3, 4, 4 आप लोग देख सकते हैं हमारी ट्रेन खड़ी है साइड में प्लेटफॉर्म नंबर 1A में और हमारा आज का कोच है B137 मिडिल बर्थ, जो मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो चलिए चलते हैं। और चलने से पहले मैं आप लोगों को लोकोमोटिव दिखा देता हूँ। इस ट्रेन का लोकोमोटिव कौन सा है जो हमको हावड़ा तक ले जाएगी। सिलीगुड़ी स्टेट का WDP 4 है जिसका रूट नंबर है 20094। आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, अंधेरा है इसलिए। तो चलते हैं, अब चलते हैं सीधा ट्रेन में बोर्ड करते हैं। दोस्तों हम ट्रेन में बोर्ड कर चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं और देखते हैं इस ट्रेन का वॉशरूम कैसा है। तो चलिए चलते हैं। देख सकते हैं सामने फैन है जो चल रही है, लाइट है, नीट एंड क्लीन सरफेस है, सरफेस नीट एंड क्लीन है, डस्टबिन दिया हुआ है, हैंड सोप है, जो शायद काम नहीं कर रहा है, देख सकते हैं।
बेसिन से पानी आ रहा है। सोप रखने का दिया हुआ है। मिरर बिल्कुल साफ़ है, आप देख सकते हैं, और लाइट भी है साथ में। यही है कुछ कंडीशन। और हाँ, सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट बात, आफ्टर यूज़ द टॉयलेट प्रेस दी फ्लश, जो बिल्कुल ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए चलते हैं अब बाहर। दोस्तों देख सकते हैं मैं बाहर आ चुका हूँ और टाइम भी हो चुका है डिपार्ट करने का। तो चलते हैं, देखते हैं और सीधा इसका ट्रेन का डिपार्चर। अब देखते हैं सीधा ट्रेन का डिपार्चर। নামতে পারবেন? হ্যাঁ হ্যাঁ ওইটাই মানে জায়গা প্লেন জায়গা ওই দেখুন সামনে একটা প্লেন জায়গা আসছে, যদি নেমে যেতে পারবেন? রাস্তা আছে ওই জন্য ধন্যবাদ দাদা। হ্যাঁ হ্যাঁ ঠিক আছে।
दोस्तों ट्रेन में सब सो चुके हैं और मुझे भी नींद आ रही है और रात के 2:30 बज रहे हैं, तो मिलते हैं कल सुबह, तब तक के लिए गुड नाइट। The next morning.
ওদিকে ওদিকে বিটু ওদিকে হ্যাঁ এটা কত এটা বিটু নাকি B1 B1 বিমান বিটুটা পেছনে পেছন দিকে মুড়ি মুড়ি মশলা মুড়ি খালি